अरे यार गाइस, आज ये बच्चा मेरे पास में साइकिल लेके आता है और मेरे को बोलता है कि अपनी जंबो थार से मेरी सुपर साइकिल के साथ में कंपटीशन लेके देखो, मैं तुमको हरा दूंगा। तो गाइस मैं उसका चैलेंज एक्सेप्ट कर लेता हूँ और फिर गाइस यहाँ पे मैंने एक लाइन भी खींच ली है। अब गाइस दोनों गाड़ियां रेडी हो चुकी है कंपटीशन के लिए। चलो देखते हैं कौन सी जीतती है। लेकिन गाइस कंपटीशन देखने से पहले नए हो तो वीडियो को लाइक कर दो और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब करोगे तभी कंपटीशन शुरू करूंगा। कर दिया, चलो ठीक है। तो गाइस जैसे ही हमने फर्स्ट राउंड किया तो जंबो थार काफी स्पीड से आगे निकल गई और वो विन हो गई। फिर गाइस सेकंड राउंड में भी वो जीत गई और गाइस फाइनल में मैंने रेस की तो मैं तो पीछे ही रह गया। फिर गाइस मैंने ठग ऑफ वॉर किया लेकिन यहाँ पे सुपर साइकिल ने उसको घसीट लिया। फाइनल में मेरी थार जीत चुकी थी, इसलिए मैंने बच्चे को ठेंगा दिखा दिया। अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।